आई सिंसियरली होप कि अच्छे से आया होगा। तेरे को पता बोले वो और वो भोसड़ी वाले लोग थे, तेरे ड्रोन अबे एक अटैक कर रहा था, हैं, फिर वो वहाँ तक गया, फिर तू उसके पीछे ले आया। मैं 1 किलो गांड फाड़ दिया था। GoPro भी फिक्स कर दिया ऊपर भी। हाँ इसीलिए मैं वो देख रहा था